वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। सतगुरां दी निघी गोद विच बड़े ही आदत सहित जुड़ बैठी गुरु रूप गुरु खालसा साध संगत जीओ, काफी समय तो जुड़ बैठ के तुरकी बाणी दे जाप आप जी सरवण कर रहे सी। आओ इस समय नूं स्वास स्वास सफला बनाइए। कल शाम दे दीवाना विच आप जी ने सरवण कीता सी, ध्रुव भगत जी तप संपूर्ण करके अपने नगर की तरफ चले। पिता उतान पाद अपनिया राणिया पुत्र ते राज प्रजा दे समेत भगत जी नूं अगो आउण वेले परिवार नाल मुलाकात हुई है, मान सम्मान बख्शिया गया। पिता ने दोनों पुत्रां नूं हाथी की सवारी कराई, अदब सत्कार सहित अपनी राजसभा च लै आया। उच्ची सिला ते बिठा के भगत ध्रुव जी नूं पिता वालों राज तख्त सौंप दिता गया। पुत्र नूं राज भाग दे के पिता उतान पार जंगलां विच तप करन आए ने। इधर भगत ध्रुव जी भगती दा राज करदे ने, न्या करदे ने, जवानी पैरे आए ने, हुण विआह दा समां नियत कीता गया। इन्हां सारे प्रकरणां नूं आप जी ने विस्थार सहित सरवण कीता। आओ कुछ समां मन चित बिरतियां नूं एकाग्र चित बनाइए। प्रेम दी पाओ सांझ, बख्शो आसीस, गज वज के आखो जी सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जी, सतनाम श्री वाहिगुरु साहिब जी। जो सिस मार प्रजापति आही, ब्रह्मी नाम तेह सुता बेआही। सतगुरां दी ए पावन पवित्र कथा जिस नूं आप जी नेता प्रत सरवण करदे हो, भाई बाला जी गुरु अंगद देव पातशाह जी नूं सुना रहे ने। पातशाह सानू गुरु नानक साहिब जी ने एक एक प्रकरण सुनाया बड़े विस्थार सहित। ध्रुव भगत जी जदों संघासन ते बैठे ने, सोहना राज कीता, नौजवान होए ने, परिवार वालों उन्हां दा रिश्ता कीता गया, विआह नियत हो गया। सिस मार प्रजापत ब्रह्मा जी दे दूत हन जिन्हां नूं आपां सैकटरी कह लईए। उस प्रजापति दी धी जिहदा नां सी बीबी भ्रमी,
ਧਰੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਭਗਤ ਧਰੂ ਬੰਦਗੀ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਪਤਨੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਭਗਤੀ ਪ੍ਰੇਮਾ ਭਾਵਨਾ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਵਿਆਹ ਤੋਂ 2 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸੰਤਾਨ ਹੋਈ ਹੈ। ਤੇਹੇ ਤੇ ਧਰੁਵ ਦਵੈ ਸੁਤਿ ਉਪਜਾਈ ਵਤਸਰ ਕਲਪੰ ਨਾਮ ਰਖਾਏ। ਹੁਣ ਸਮਾਂ ਪਾ ਕੇ ਧਰੁਵ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੇ ਜਨਮ ਲਿਆ। ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਸੀ ਵਤਸਲ ਤੇ ਛੋਟੇ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਕ੍ਰਮਸਰ। ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਨਾਮ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਹੁਣ 2 ਪੁੱਤਰ ਨੇ, ਬੜੇ ਅਦਬ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਦੋਨੇ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਦੇ ਵਾਂਗ ਧਰਮਾਤਮਾ ਹਨ, ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਿਆਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, 10-12 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੇ। ਪਿਤਾ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉੱਤਮ ਨਾਮ ਪ੍ਰਤੀਕ ਕਲਾ ਮਿਰਗਿਆ ਹਿਤ ਮਨ ਗਇਓ ਬਿਸਲਾ। ਧਰੁਵ ਜੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਵਤਸਲ ਤੇ ਕਲਪਨ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਭਾਈਚਾਰਾ ਬੜਾ ਏ, ਕੋਈ ਵੈਰ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਰਾਜ ਭਾਗ ਦੀ ਇੱਛਾ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਸੀ ਉੱਤਮ, ਭਗਤ ਧਰੂ ਦੇ ਭਰਾ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਮਤਰੇਈ ਮਾਂ ਦੀ ਕੁੱਖ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ। ਹੁਣ ਜੋ ਹੁਣੀ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਟਾਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਅ ਮਿਰਗਾਂ ਦਾ ਹਿਰਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਖੇਡਣ ਉੱਤਮ ਆਏ ਨੇ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ, ਆਉਂਦੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਸੀ। ਅੱਜ ਸ਼ਿਕਾਰ ਖੇਡਦੇ ਖੇਡਦੇ ਖੁਦ ਹੋਣੀ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਗਏ। ਹੱਥ ਧੋ ਬੈਠੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਣਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾਣਾ। ਡਾਢੇ ਜੰਗਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਰੁਵ ਦਾ ਭਰਾ ਉੱਤਮ ਜੱਛਾਂ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਏ। ਜੱਛਨ ਸੰਗ ਭਇਓ ਰਣ ਭਰੀ ਲਗੇ ਸ਼ਸਤਰ ਉੱਤਮ ਗਇਓ ਮਾਰੀ। ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਜੱਛਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਹੁਣ ਜੱਛ ਕੌਣ ਨੇ? ਸੌਖਾ ਜਿਹਾ ਸਮਝ ਲਈਏ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਜਾਤ, ਇੱਕ ਵੰਸ਼, ਜਿਵੇਂ ਨਾਗ ਹੋ ਗਈ, ਜੱਛ ਹੋ ਗਈ, ਜਿਵੇਂ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਂਕੜੇ ਜਾਤਾਂ ਨੇ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਜਾਤਾਂ ਨੇ, ਬੰਦਾ ਤੇ ਬੰਦਾ ਹੀ ਹੈ, ਮਨੁੱਖ ਤੇ ਮਨੁੱਖ ਹੀ ਹੈ। ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਕਾਸਟ ਵਿੱਚ ਡਿਵਾਈਡ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਜਾਤ ਵਿੱਚ, ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਖੜਿਆ ਬੰਦਾ, ਸਭ ਕਾਸਟ ਵਿੱਚ ਡਿਵਾਈਡ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਹੈ, ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਕਿਹੜਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਗੋਤ ਲਈ ਚੱਕੀ ਫਿਰਦਾ? ਜੇ ਕੋਈ ਸ਼ੂਦਰ ਹੈ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਗੋਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਜੇ ਕੋਈ ਬਾਣੀਆਂ ਏ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਗੋਤ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਨੇ। ਸਭ ਕਾਸਟ ਵਿੱਚ ਡਿਵਾਈਡ ਹੋ ਗਏ। ਹੁਣ ਜੇ ਕੋਈ ਲੱਕੜ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਕੋਈ ਇੱਕ ਨਹੀਂ, ਸੈਂਕੜੇ ਕਾਸਟਾਂ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਇੱਕ ਕਾਸਟ ਵਿੱਚ ਸੈਂਕੜੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੱਛ ਇੱਕ ਜਾਤੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਜੱਛਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਾਜਾ ਏ, ਉਹ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਹੈ, ਕੈਸ਼ੀਅਰ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕੁਬੇਰ। ਸੁਭਾਵਕ ਹੀ ਭਗਤ ਧਰੁਵ ਦੇ ਭਰਾ ਦਾ ਯੁੱਧ ਹੋ ਗਿਆ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਹਿਰਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ। ਇਹ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਬਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਇਸ ਲੜਾਈ ਵਿੱਚ ਜੱਛਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਤੋਂ ਉੱਤਮ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਏ। ਹਿਤ ਖੋਜਨ ਗਵਣੀ ਤੇ ਮਾਈ ਜਰੀ ਸੋ ਦਵਨਲ ਇੱਕ ਥਾਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇਸ ਮੌਤ ਦਾ ਪਤਾ ਧਰੁਵ ਜੀ ਨੂੰ ਲੱਗਾ, ਥੋੜਾ ਦੁੱਖ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ। ਮਾਂ ਸੁਰਜੀ ਉੱਤਮ ਦੀ ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ, ਰੋਂਦੀ ਕਰਲਾਉਂਦੀ ਜੰਗਲਾਂ ਨੂੰ ਚਲੀ ਗਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੰਗਲਾਂ ਦੀ ਦਾਵਾ ਨਾਲ ਅਗਨ, ਕਿਸੇ ਕਾਰਨ ਵਸ ਜੰਗਲਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਸੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਂ ਲੱਭਦੀ ਲੱਭਦੀ ਉਸ ਅੱਗ ਦੀ ਭੇਟ ਚੜ ਗਈ। ਇਹ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋਇਆ ਧਰੁਵ ਜੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਪੁੱਤਰਾ
जिन्ना जिन्ना ने कंडे बीजे ने चुगने पैने आ। तुसी लख पाप करके आखो मैं हुण धर्म कमाउण लग गया, मैं धर्मी हो गया, मेरा खेड़ा छुट गया, नहीं, कीते कर्मां नूं भुगतना ही पैणा। अज तुसी किसे दी लत वढ के किसे जानवर नूं मार के बाद विच चौथे चार दिनां नूं अमृत छक लो, गुरु घर नाल जुड़ जाओ, जां मंदर जाण लग जाओ, जां मस्जिद जाण लग जाओ भी मैं धर्मी हो गया जी, मेरा हो गया बच्चा, नहीं। सतगुर बाणी विच भी दसदे आ कि कीते कर्म तैनू भुगतने पैणगे, जो तू कर रहे है। जे तू गुरु वाला सचमुच अंदरों हो जाएगा फिर हौली हौली तेरे ये कर्म कट्टे जाएंगे। जे जान बुझ के तू सोचे मैं धर्मी बन जा, मेरे पाप पहला मैं पाप करूंगा, बाद चो मैं माफी मांग लू, मैं गुरु घर जान लग जू, धर्म वाले पासे जुड़ जू, मेरे बख्शे जाएंगे, फिर तो हर अपराधी हर गुनहगार माड़े कर्म करके दुनिया को सता के धर्मी हो जूगा। दुनिया की नज़र च धर्मी बन सकते हो पर रब की नज़र में नहीं। उत्तम तो एक दो जच्छ मारे गए, कहिंदे जच्छा ने उत्तम नूं मार दिता। हुण मां ने जिहड़े कर्म कीते सी भुगतने ते पैणे आ। जिस पुत दे मान करके ध्रुव नूं गोद चों चला के मारिया सी ना, भी मेरी कुखो जम, अज कुखो जमण वाला भी बचिया ना, सतनाम। एक बच्चे का दिल दुखाया सी, बुरा कीता सी। एक कर्म थ्योरी है, जिहो जे करदे रहोगे उहो जे भुगतदे रहोगे। कल तुसी माड़े कर्म कीते, किसे दी सुनी ना, किसे दी मन्नी ना, ते अज भुगतन वेले आखो भी मेरे पापां दा भागीदार मेरा परिवार, मेरे मित्र, मेरे रिश्तेदार क्यों नहीं बनदे? नहीं भाई, जो तू कीता तैनू ही भुगतना पैणा। अह कर करे सो अह कर पाए, कोई ना पकड़ी है किसे थाए। चोरी तू करेगा सजा तैनू भुगतनी पैणी, माड़ा तू बोलेगा माड़ा किसी का तू करेगा तैनू ही भुगतना पैना, तेरे परिवार को नहीं। मां सुरची जंगलों में पुत नू लभदी आई है, लभदी लभदी मोह दे विच कहिंदी उह भी मारी गई। उत्तम दा ते शरीर मिल गया पर मां सुरची का शरीर ना मिलिया, क्योंकि जंगलों में सड़ के सुबह हो गई, अग छड़दी है, जिउंदे दा संस्कार कर दिंदी है। वह तो अग भी जंगलों की सी, जंगलों को अग लगी। सुभाविक रब की नेत नाल पुत की थावें मां भी मर गई है। भ्राता मित्र सुनी त्रव कान, जग्यो रोस हिरदे दुख माना। जदों इस गल का पता ध्रुव जी नूं लगा, हुण वह राजे ने राजे दे भरा नूं मार देना हासी खेड ते है नहीं। कहिंदे ध्रुव जी नूं गुस्सा चढ़ गया भी जे कोई राजे महाराजिया दे भरावां नूं मार सकदा है, उन्हां दी मां ते अत्याचार कर सकदा है, उन्हां ये नहीं वेखिया भी मां मतरेई मेरे नाल की करदी रही है ना। भगती वाले थोड़ा रखते हैं वैर विरोध मन में, जे रखते हैं तो माफ करियो फिर भगती वाला नहीं हो सकता। जे धर्मी शख्स भी लोगों वांगू अंदर खार रखता मन काला रखता तो धर्मी कहदा है। ध्रुव जी के मन में आया अज इन्हां ने मेरे भरा नूं मारिया, कल किसे होर नूं मारनगे। मत सिखाउणी चाहीदी है प्रण कीता, जिन्हां जच्छा ने मेरे भरा उत्तम दा कतल कीता है उन्हां दे घरे सत्थ विछा देणा, सत्थर विच जाणगे, ओ कीरने पाउणगे। जग बिजई रथ चढ़त सुधायो, उत्तर दिशा बिखे चल आयो। धरती दे अद्धे हिस्से ते देवतियां जच्छां दा राज सी, भगत ध्रुव ने विजय रथ अपनाया, एक रथ बना लिया, झंडे ला लए उस रथ उत्ते भी जिथों जिथों रथ लंघूगा उत्थे उत्थे जित दे झंडे कढ़े जाणगे, उहनूं कहिंदे विजयी रथ। भी इस रथ नूं रोकण वाला कोई जम्मिया ते सामने आवे, जिहड़ा रोकूगा उह लड़ूगा। जिवें अगे राजे महाराजे अपना घोड़ा छड्ड दिंदे सी भी जिहड़े विच जुरत आ इहदी लगाम फड़ के बन्न लवे, छड़ा लवांगे आपां, लड़ाई हो जांदी सी, युद्ध चल पैंदा सी, विजयी रथ तोड़ दिता। कहिंदे इस घटना का पता जच्छा नूं भी लग गया, हुण उहनां कोल करामातां भी ने, सारा कुछ है। इधर भगत जी ने अपना रथ तोड़िया, कहिंदे जो मर्जी हो जाए
मेरी प्रजा विच मैं पंछी नहीं मरन दिंदा। गल भरा दी नहीं है, मेरे राज भाग विच कोई पंछी पक्षी नहीं मार सकदा, उन्हें मेरा भरा मार दिंदा। अपराध अपराध है, भावे चिड़ी मार दियो, किसी पशु पक्षी का बच्चा मार दियो, भावे मनुख का बच्चा मार दियो, जान सारियां ची है, तड़फते सारे ही आ, मरना कोई भी नहीं चाहता। एक सप्प दे भी सोटी मारोगे वह भी जान बचाउंदा है, एक चूहे नूं भी मारना चाहोगे वह भी भज भज खल्लां थल्ले लुकदा है भी मैनू कोई मारे ना, क्योंकि जे वो चूहा ना कितें उहदा भी परिवार उहदे भी मां बाप ने, उहनूं भी कोई उड़ीकदा है, उहने भी अपने बच्चियां नूं भोजन देना है, वह भी जिम्मेवारियां निभा रहे है। एक पंछी भावे मुर्गा है, बकरा है, चिड़ी है, कोई भी है, गां तो लैके मंझ तक सब अपने बच्चियां नूं पालदे आ, सब अंदर आंदरां ने। ध्रुव जी का प्रण सी मेरे राज भाग विच कोई अन्याय नहीं करेगा, धक्का नहीं कर सकता, पर उन्हां दे भरा दा ही कतल करता जच्छा। तो इस गुस्से विच आ के उन्होंने अपने राज तख्त के जिन्ने सैकटरी सी सलाहकार सी उन्हां नूं पुछिया, वो कहिंदे राजन अज तुहाडे भरा नूं मारे आ, भरा नूं लभण गई माता मारी गई, कतल एक नहीं एक नाल किन्नियां सदरां मरियां, किन्निया दे मन टुटे ने, किन्ना नुकसान होया ए। अलका पुरी समीप पियाना, निज मुख धर कर शंख बजाना। कहिंदे ध्रुव जी चले ने अलका पुरी दी दिशा, अलका पुरी सी कबीर दी पुरी, जिवें स्वर्गां नूं कहिंदे आ, अलकापुरी कोल जाके अपनियां फौजां कट्ठियां करके लै गए, रथ ते खड़ के ध्रुव जी ने संख वजाया। हुण सतयुग दे विच संख वजाए जांदे सी, अज भी मंदरां च वजदे, क्योंकि ना उदो लाउड स्पीकर सी, ना कोई एयर दा सिस्टम सी भी कोई रेडियो ते जा कोई वायरलैस कर दे जा कोई रडार दे सिग्नल भेज दे, ऐसा ते कुछ है ही नहीं सी, उदो संख ही बहुत कुछ सी। जद संख वजदा सी दी फ्रीक्वेंसी बहुत दूर तक जांदी सी, ते संख वजाउण दे तरीके सन, जिवें मंदर दा संख होर तरीके नाल वजदा है, जंग युद्ध दा संख होर तरीके नाल वजदा है, राजे महाराजियां दे दरबार विच संख होर तरीके नाल वजदे आ। हुण जिवें बाजे दीआं सुरां ते सत ही आ ना, हुण सत सुरां विच की धार्मिक थावां ते शब्द गायन कीते जांदे आ, ते दूजे लाणे वाले नचदे आ, गीत भी गाउंदे आ, जाम भी खड़काउंदे आ, सुरां ते सत ही ने ना। इसे तरह संख की आवाज जो बहुत उची ते लंबी बजाई गई, क्योंकि संख की आवाज दसदी है केड़ी है, जिवें हुण ट्रेन इंजन है, कदे नोट करियो पासिंग ते तुसी ट्रेन का सफर करते हो ना, अलग अलग तरह की आवाज़ा आनगियां, हारन दी हारन एक तरह का थोड़ी है, ट्रेन का 17 तरीके का हारन है, कद किहो जिहा बजाउणा है, किस तरीके का बजाउणा है, सिग्नल है, जे पासिंग होनी है तो किन्नी बार वजाउना है, किन्ना कु छोटा वजाउना है, जे स्पीड ते जाना तो किन्नी बार, जे फाटक ते किहो जिहा वजाउना है, बिल्कुल हाफ हाफ, इस तरह संख वजदा है। कहिंदे लंबी आवाज विच संख वजाया, संख की आवाज ना होए, इन्नी उच्ची आवाज संख की दूर दूर तक गूंजदी है। सुनत जश निकसे बल भारे, शस्त्र अस्त्र निज सर्व संभारे। उसे तरह जदों जच्छा ने वह संख सुनिया, जानगे भी ये संख ते जंग दा है, कदे किसी देश की लड़ाई लगती है, भावे आप मॉडर्न जमाने विच बैठे हाँ, अज भी सायरन वजदे आ, भूचाल आ जाए अर्थक्वेक ते सायरन नहीं वजदे, बड़िया बड़िया बिल्डिंगा च सायरन वजदे, लोग भज के निकलते हैं भी खतरे का घूगू है, जद जंग युद्ध लगते आ, आसमान विच जहाज फाइटर जैट चढ़ते आ, उस वेले भी सिग्नल दिता जाता है, रात का टाइम होवे अग जलाई जाती है, रोशनी लाइटा आसमान विच कीतियां जांदियां, लोगों नूं पता लगे इत्थे युद्ध होण लग्या, ये युद्ध भूमि है, ते जे दिन दा समां होवे ते किसे भी युद्ध दे विच सायरन वजदे आ, कोई कैसा भी बॉर्डर होवे तां जो लोग अस्त व्यवस्था तो इधर उधर हो जाए। कहिंदे जिस वेले ध्रुव जी ने अपने मुख दे नाल संख वजाया, खड़ के रथ दे विच जच्छा ने तलवारां चुक लईआं, भाले चुक ले, पता ते उहनां नूं सी ना
ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਚੋਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਅਪਰਾਧੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਕੇ ਆਇਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਸੰਖ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਅੱਗੋਂ ਉਹਨਾਂ ਸੰਖ ਵਜਾਇਆ। ਜਿਵੇਂ ਨਗਾਰਾ ਵੱਜਦਾ ਨਾ ਇੱਧਰੋਂ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ ਉੱਧਰੋਂ ਵੀ ਵੱਜਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਦੋਨੇ ਤਰਫਾਂ ਤੋਂ ਯੁੱਧ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਹੋ ਗਈ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਬੜੀ ਵਾਰ ਧਰੂ ਜੀ ਦਾ ਜੀਵਨ ਸੁਣਿਆ, ਪਰ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਸੁਣਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਵੀ ਧਰੂ ਭਗਤ ਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਯੁੱਧ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਜੰਗ ਲੜਿਆ। ਜੰਗ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ? ਦੇਵਤਿਆਂ ਨਾਲ, ਜੱਛਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਕਿਸ ਗੱਲ ਪਿੱਛੇ? ਭਰਾ ਉੱਤਮ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਏ ਸੰਗਰਾਮ, ਦੋਹੇ ਨੂੰ ਦਿਸ ਘੋਰਾ ਛੂਟੇ ਤੀਸ਼ਨ ਬਾਣ ਕਠੋਰਾ। ਦੋਨੇ ਤਰਫਾਂ ਤੋਂ ਭਿਆਨਕ ਯੁੱਧ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋ ਗਈ। ਸਾਇਰਨ ਵੱਜ ਗਏ ਯੁੱਧ ਦੇ, ਫੌਜਾਂ ਉਧਰੋਂ ਵੀ ਚੜ ਕੇ ਆ ਗਈਆਂ ਰੱਥਾਂ ਤੇ। ਜੱਛ ਆ ਗਏ ਜੀ, ਹੁਣ ਜੱਛ ਕਿਹੜਾ ਮਾੜੇ ਮੋਟੇ ਸੀ, ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਹੈ, ਦੇਵਤੇ ਹੁੰਦੇ ਜੱਛ। ਰਾਜਾ ਕੌਣ ਸੀ? ਕੁਬੇਰ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਇੱਕ ਜਾਤੀ ਕਹਿ ਲਓ, ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਲੜਾਕੇ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਦੇਵਤੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸਮਝੌਤਾ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਜੱਛ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਜੱਛਾਂ ਨੇ ਯੁੱਧ ਛੇੜ ਲਿਆ ਜੀ, ਪਰ ਭਗਤ ਧਰੂ ਨੂੰ ਤੇ ਇੱਕ ਰੱਬ ਦਾ ਆਸਰਾ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਯੁੱਧ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਝੁਕਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਭਗਤ ਧਰੂ ਦਾ ਜੰਗ ਕਿਸੇ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਸਿਰਫ ਬਦਲਾ ਸੀ। ਬਦਲਾ ਕਿਉਂ? ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਨਿਰਦੋਸ਼ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ, ਇੱਕ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਵੀ ਮਰ ਗਈ, ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਾਂਗੇ ਨਹੀਂ, ਕੱਲ੍ਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਮਾਰਨਗੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੰਗ ਆਰੰਭ ਹੋ ਗਿਆ। ਦੋਨੇ ਤਰਫਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਧਰੂ ਜੀ ਦੀ ਫੌਜ ਲੜਦੀ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜੱਛ ਲੜਦੇ ਹਨ। ਜੱਛ ਜਬੈ ਘਾਇਲ ਕਰ ਡਾਰੇ, ਹਟੇ ਸਰਪ ਸਮ ਰਿਸ਼ੀ ਔਰ ਧਾਰੇ। ਇਹ ਧਰੂ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕਮਾਨ ਉੱਤੇ ਤੀਰ ਚੜਾਏ ਨੇ, ਜੱਛਾਂ ਦੇ ਸੀਨਿਆਂ 'ਚ ਤੀਰ ਸੱਪਾਂ ਵਾਂਗ ਛੱਡ ਦਿੱਤੇ, ਜਿਵੇਂ ਸੱਪ ਛੂਕਦੇ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ ਜੱਛ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ, ਮਰ ਮਰ ਕੇ ਧਰਤੀ ਤੇ ਡਿੱਗਦੇ ਹਨ। ਔਰਖ ਧਰੂਵ ਕੋ ਸਹੀ ਨਸਕਾਈ, ਪਰੇ ਗਰਭ ਪੂਰੰਗਰ ਜਾਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਬੜੇ ਹੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਗਰਜ ਕੇ ਜੱਛ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਆਏ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਬੱਚਾ ਸਾਡਾ ਕੀ ਵਿਗਾੜੂਗਾ। ਇਹਦਾ ਤੇ ਪਿਤਾ ਵੀ ਭਗਤੀ ਕਰਦਾ, ਦਾਦਾ ਵੀ ਭਗਤੀ ਕਰਦਾ, ਮਤਲਬ ਅੰਡਰ ਐਸਟੀਮੇਟ ਕਰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਤੇ ਪਾਠ ਪੂਜਾ ਵਾਲੇ ਸਾਡਾ ਕੀ ਕਰਨਗੇ। ਇਹੀ ਮਾਣ ਕਰਦੇ ਸੀ ਬਾਈ ਧਾਰ ਦੇ ਰਾਜੇ ਵੀ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡਾ ਕੀ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਇਹਦੀ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਨਾਮ ਜਪਦੇ ਆ, ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ ਮੰਗਦੇ ਆ, ਤੇ ਜਿੱਦਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਲਵਾਰ ਚੁੱਕ ਲਈ ਫਿਰ ਚੀਕਾਂ ਮਾਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਬਚਾ ਲਓ ਸਾਨੂੰ। ਭਗਤੀ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਸਦਾ ਸ਼ਕਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੇ ਮਾਲਾ ਚੁੱਕਦੇ ਸੀ ਤੇ ਸਿਮਰਨਾ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਭਗਤੀ ਹੈ। ਜਿੱਦਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੰਡਾ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਫਿਰ ਭਗਤੀ ਨਾਲ ਸ਼ਕਤੀ ਵਰਦੀ ਰਹੀ, ਬਲ ਵਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਧਰੂ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਤਾਪ ਜੱਛਾਂ ਤੋਂ ਝੱਲਿਆ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਚਲਾ ਚਲਾ ਜੱਛਾਂ ਨੂੰ ਧਰਤੀ ਤੇ ਸੁੱਟਦੇ ਹਨ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਮਿਲ ਕਰ ਤੇ ਸਭ ਹੀ ਬਾਣ ਅਨਕ ਬਰਖਾਏ ਤਬ ਹੀ। ਜਦੋਂ ਧਰੂ ਜੀ ਦੀ ਤਰਫ ਕਈ ਵਾਰ ਤੀਰਾਂ ਦੀ ਵਾਛੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣੀ ਭਗਤੀ ਦੁਆਰਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਚਾਅ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਵੀ ਕਰਾਮਾਤਾਂ ਵਰਤਾਉਂਦੇ ਆ, ਵਰਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਸੀ। ਆਖਿਰਕਾਰ ਜਦੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਜੱਛਾਂ ਦੀ ਫੌਜ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਧਰੂ ਜੀ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਲਲਕਾਰਨ ਲੱਗੀ, ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਕਮਾਨ ਚੁੱਕ ਲਈ। ਕਮਾਨ ਤੇ ਚਾੜ ਚਾੜ ਕੇ ਤੀਰ ਜੱਛਾਂ ਨੂੰ ਅਸਮਾਨੇ ਉਡਾਤਾ, ਜਿਸਮ ਪਾੜ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਪਰਿੰਗ ਪਸੁੰਡੇ ਤੋਮਰ ਸ਼ਕਤੀ, ਨਾਨਾ ਸ਼ਸਤਰ ਕਰ ਕੋ ਉਕਤੀ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਧਰੂ ਜੀ ਦੀ ਫੌਜ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੱਛ ਭਾਲੇ ਕਿਰਪਾਨਾਂ ਬਰਛੇ ਨੇਜੇ ਲੈ ਲੈ ਕੇ ਲੜਦੇ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਦੋਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਦੀ ਖੋਜ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਈ, ਉਦੋਂ ਤੋਪਾਂ ਦੇ ਗੋਲੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚੱਲਦੇ। ਜਦੋਂ ਜੱਛਾਂ ਤੇ ਜੰਗ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਨਾਗਾਂ ਤੇ ਜੱਛਾਂ ਦੇ, ਉਦੋਂ ਭਾਲੇ ਸੇਲੇ ਸ਼ਕਤੀ ਨਾਮ ਹੈ ਛੋਟੀਆਂ ਬਰਸ਼ੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਹਮੋ ਸਾਹਮਣੇ ਜੰਗ ਹੁੰਦਾ ਏ। ਛਾਇਓ ਰਥ ਧਰੁਵ ਕੋ ਤਬੇ ਸੇ, ਮਹਾ ਮੇਘ ਘਟ
सूरज जैसे। चंचा नु मार मार के भगत ध्रुव जी का रथ ज्यों ज्यों अगे लंघता है लाशां दे उपर दी, कहिंदे जिवें बदल गरजदे आ ध्रुव जी की फौज इदां गरजदी जांदी है, जच मर जांदे आ होर आ जांदे आ, मरदे आ होर आउंदे आ, जख्मी हो जांदे उठ जांदे आ। कहिंदे युद्ध बड़े भयानक दौर विच हो गया, देवी देवते असमान विचों युद्ध नू वेखण लगे ने। ज्यों गिर पर बरखें कन सपारे त्यों इक बार शस्त्र सब डारे। ध्रुव जी दी फौज ने जच्छां ते ऐसा हमला कीता कहिंदे जिवें किसे उच्चे पहाड़ उत्ते बदल गरज गरज के कोर कोर हो के वरसदे होण। भाजड़ां पा दित्तियां जच्छां नूं इक वार ते जच्छ भज गए, दुबारा फिर मुड़ आए। रणनीति है युद्ध दी, पहलां भजो ते फिर मुड़ के आओ, दुश्मन नूं झकानी दे दिओ। ध्रुव जी दी फौज दे सामने जदों जच्छां दे पैर ना लगे, आकाश में हाहाकार नस्यो बंस मन ऐस बिचारा। जदों कहिंदे आ हालत धरती ते बन गई, ध्रुव जी गुस्से विच आ के युद्ध करदे अगे जा रहे ने, जच्छां नूं मार मार धरती ते सुटदे आ। वी दा पाप कीता आखिरकार, कहिंदे असमान विच भी हाहाकार मच गई, कुछ देवते युद्ध वेखदे आ, कुछ युद्ध नूं विराम करना चाहुंदे आ वी बंद होवे, ते कई आ के भंगणा पाउंदे आ, रंग च भंग पाउंदे आ वी किसे तरीके द्वारा ध्रुव जी हार जाण, क्योंकि देवी देवतियां च ईरखा सदा ही चलदी आई है, ये एक दूजे दे मित्र नहीं बने ते मनुखां दे कित्थों बन जाणगे। जदों ध्रुव जी ने वेखिया भी हाहाकार मचदी है, मेरियां फौजां दे उत्ते ये हमला कर रहे हैं, कहते कुछ क फौज भगत ध्रुव की भी मारी गई, पर कुछ सूरमे जख्मी होए ने। ए छिन जछ सबै हर खाए परे गर्भ उर बडगर जाए। जदों ध्रुव जी की फौज कमजोर पैण लग पी ते जछ हसदे आ गरजदे आ खुश हुंदे आ भी हुण नहीं इन्हें खड़ना, इन्हें अपना अस्त्र बल का प्रयोग जिन्ना करना सी कर लिया, जिन्हें शस्त्र चलाने सी वह भी चला लाए, उन्हें हार जाएगा, एदा रथ वापस मुड़ के जाएगा। ध्रुव रथ अवसर पाए बहोरे राव ज्यों निकस ने आरे पोरे। आखिरकार प्रभु जी का ध्यान धर के ध्रुव जी ने अपने रथ नूं अगे तोरिया, जो ध्रुव जी अगे चले आप अगे होके फौजां ने तो फिर पिछे जाना, जे राजा डर जाए ना तो फौज डर जाती है, फौज का मुखिया चीफ आप पिछे लुक जाए तो फौजा तो हार गई ने, जे फौज का कमांडर अगे होके लड़े तो जख्मी भी अगे होके लड़ते, कहिंदे जदों साडा मुखिया लड़दा सी क्यों लड़ी। ध्रुव जी चढ़ते सूरज वांग तेज प्रताप विच आके जिसम ते लागी है, हाथ विच कदे तलवार फड़दे आ, कदे कमान फड़दे आ, कदे बरछी फड़दे आ, अपना रथ अगे ठेर दाए। और धन करम ही सरबर खाए पीड़त होए सब शत्रु पलाए। जिन्हें एक दुश्मन चढ़ के आए सी कहिंदे चारे दिशावां विच अपने धनख दे नाल तीरां दी बरसात कर दित्ती भगत ध्रुव ने, वीर रस बड़ा सी, गुस्सा बहुत सी, कहिंदे उन्हां तीरां दी ताप जच्छां दी फौज तो झली ना गई, एक बार ते युद्ध छड के दौड़ गए, मैदान खाली हो गया। बानन संग बिदे तन तिन के भागे बड़ो गर्भ उर जिन के। एदा तीरां दे नाल विन के सुट दिता जिवे कढ़ाई वाली सूई दे नाल कपड़ा विन्निया जांदा, जिधर वेखो एक एक जछ दे शरीर विच पांच पांच सत सत तीर ने, बिजली दी फुरती वांग ध्रुव जी ने ऐसा हमला कर दिता भी जछां दा जंग खाली हो गया। हुण जदों कोई सामना ना कर सके फिर वह की करदा है, करदा पिठ पिछे वार, सुभाविक गल है तुहाडा रिश्तेदार तुहाडा हमेशा पिठ पिछे वार करदा, सामने क्यों नहीं, क्योंकि सामने वह बुरा नहीं बनना चाहता। दुश्मन तुहाडा वैरी तुहाडा मित्र होवे ते बनिया दुश्मन होवे शरेआम कढ़दा है, कहिंदा तू बुरा कल भी सी बुरा अज भी आ ते बुरा सदा रहेगा, तू माड़ा कीता है माड़ा करिया है तेनू अज भी कहिंदा ते कल भी कहूंगा, क्योंकि दुश्मन है।
पर इत्थे जच सन जिहड़े देवत्यां नाल मिले हुए ਉਹ ਜੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਕੇ ਲੜਦੇ ਨੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੜਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਵਾਂਗੂ ਪਿੱਛੋਂ ਵਾਰ ਕਰਦੇ ਘੁੰਮ ਘੁੰਮ ਕੇ ਧਰੂ ਜੀ ਜਾਣਦੇ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਲੋਕ ਚਲਾਕੀ ਖੇਡਣਗੇ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਜੇ ਕਿਤੇ ਇਹ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰਾਜਾ ਮਾਰਿਆ ਜਾਵੇ ਇਹ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਰਾਜ ਤਖਤ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਜੂਗਾ ਪਰ ਧਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਰਾਜ ਭਾਗ ਵਿੱਚ ਖਲਲ ਪਾਇਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਹੀ ਭਰਾ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਲੱਭਦੀ ਹੋਈ ਮੇਰੀ ਮਤਰੇਈ ਮਾਂ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਸੜ ਮਰੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਸੀ ਭਗਤ ਧਰੂ ਨੂੰ ਤੇ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚੋਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟੇ ਨਾ ਮਾਥੇ ਭੁਜਾ ਚਰਨ ਕੱਟ ਡਾਰੇ ਜੇ ਸਨ ਮੁਖ ਭੇ ਤਤ ਸਿੰਨ ਮਾਰੇ ਇਸ ਗੁੱਸੇ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਜਿੰਨੇ ਕੁ ਜੱਜ ਹੋਏ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲੱਤ ਵੱਢ ਦਿੱਤੀ ਕਿਸੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਕੱਟ ਦਿੱਤੀ ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਬਾਹਾਂ ਕੱਟੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਪਛਾਣਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਕੌਣ ਕੌਣ ਹੈ ਧਰਤੀ ਖੂਨ ਨਾਲ ਲੱਥ ਪੱਥ ਹੋ ਗਈ ਅਨਗਨ ਜਸ਼ ਪਰੇ ਕਟ ਧਰਨੀ ਬਨ ਕਟਨੇ ਸਮ ਉਪਮਾ ਬਰਨੀ ਕਵੀ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਲਤ ਐਸੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਭਗਤ ਧਰੂ ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਲੱਕੜ ਹਾਰੇ ਨੇ ਜੰਗਲ ਦੀਆਂ ਲੱਕੜਾਂ ਕੱਟ ਕੱਟ ਕੇ ਢੇਰ ਲਾਤੇ ਹੋਣ ਜਿੱਧਰ ਵੇਖੋ ਜੱਛਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਜੱਛਾਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਪਏ ਆ ਫੱਟੜ ਹੋਏ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਪਰ ਧਰੂ ਜੀ ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮਰੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਯੋਧੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਮਾਂਡਰ ਭਗਤੀ ਵਾਲਾ ਏ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੋਇਆ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਏ ਕਹਿੰਦੇ ਭਗਤ ਧਰੂ ਜੀ ਯੁੱਧ ਵਿੱਚ ਭਾਰੂ ਪੈਂਦੇ ਗਏ ਜੱਛਾਂ ਨੂੰ ਭਾਜੜ ਪੈ ਗਈ ਕੰਨ ਅਨੇਕ ਜਿਵ ਭੋਨ ਅਗਾਰੇ ਤਿਉ ਭਾਗੇ ਪਾਛੇ ਨਾ ਨਿਹਾਰੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜੱਜ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜ ਕੇ ਨਾ ਵੇਖਿਆ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੀ ਹਵਾ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਭੱਜੇ ਨਾ ਪਿੱਠ ਵਿਖਾ ਵਿਖਾ ਕੇ ਭੱਜਦੇ ਆ ਧਰੂ ਜੀ ਦਾਬਾ ਮਾਰ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਖੜੋ ਤੇ ਸਹੀ ਵੱਡੇ ਯੋਧੇ ਭਰਾ ਮੇਰੇ ਨੂੰ ਕੱਲਾ ਵੇਖ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਅੱਜ ਜੁਰਤਾ ਤੇ ਆ ਜਾਓ ਕਹਿੰਦੇ ਕਚੀਚੀਆਂ ਵੱਟ ਵੱਟ ਕੇ ਗੁੱਸਾ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਧਰੂ ਜੀ ਹਮਲਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਇਆ ਆਪਣੀ ਤਬੈ ਪਸਾਰੇ ਸਿਲੇ ਕਮੰਦ ਗਿਰੇ ਨਭ ਭਰੇ ਪਰ ਇੱਧਰ ਜੱਜ ਕਿਹੜਾ ਘੱਟ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਿੱਠ ਪਿੱਛੇ ਵਾਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਿਆ ਆਪਣੀ ਮਾਇਆ ਪ੍ਰੇਰ ਦਿੱਤੀ ਦੇਵਤੇ ਤੇ ਹੈ ਹੀ ਆ ਕਰਮਾਂ ਤਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕਰਾਮਾਤ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਛਲੀਏ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਧਰਮੀ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਉਹ ਤੇ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਕਿਹਨੇ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਵਰਤਣਾ ਮਾਇਆ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਪੈਸਾ ਧਰਮੀ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਪਾਪੀ ਕੋਲ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੁਣ ਵਰਤਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਧਰਮੀ ਪੁੰਨਦਾਨ 'ਤੇ ਲਾਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਪੀ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਏ ਮਾੜੇ ਕੰਮਾਂ 'ਤੇ ਲਾਈ ਜਾਂਦਾ ਹੁਣ ਮਾਇਆ ਸਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵਰਤ ਸਕਦੇ ਹੁਣ ਜੇ ਉਹ ਮਾਇਆ ਰੱਬ ਦੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਕਰਾਮਾਤ ਦੇਵਤਿਆਂ ਕੋਲ ਆ ਅਤੇ ਜੱਛਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਹੈ ਰਾਕਸ਼ਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਹੈ ਰਾਕਸ਼ ਆਪਣੀ ਮਾਇਆ ਆਪਣੀ ਕਰਾਮਾਤ ਵਰਤਦੇ ਸੀ ਦੂਜੇ ਦਾ ਬੁਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਦੇਵਤੇ ਆਪਣੀ ਮਾਇਆ ਆਪਣੀ ਕਰਾਮਾਤ ਵਰਤਾਉਂਦੇ ਆ ਦੂਜੇ 'ਤੇ ਜਿੱਤ ਪਾਉਣ ਲਈ ਕਹਿੰਦੇ ਜੱਛਾਂ ਨੇ ਮਾਇਆ ਪ੍ਰੇਰ ਦਿੱਤੀ ਅਸਮਾਨ ਤੋਂ ਗੰਦਗੀ ਵਰਸਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਕਿਉਂਕਿ ਧਰਮੀ ਬੰਦਾ ਗੰਦਗੀ ਵੇਖ ਭੱਜਦਾ ਹੈ ਧਰਮੀ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕੀ ਹੈ ਕਿਤੇ ਮਾਸ ਮੱਛੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਪਲ ਨਹੀਂ ਬਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਗੰਦਗੀ ਹੈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਿਮਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਸੋਚ ਉੱਚੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਖਾਣ ਪੀਣ ਉੱਚਾ ਏ ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਸੁੱਚਤਾ ਅਤੇ ਸਮੁੱਚਤਾ ਏ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਧਰੂ ਜੀ ਦਾ ਜੀਵਨ ਬੜਾ ਉੱਚਾ ਸੁੱਚਾ ਹੈ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮਾਸ ਦੀਆਂ ਵੋਟੀਆਂ ਸੁੱਟਾਂਗੇ ਭੱਜਣਗੇ ਹਕੀਕਤ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਧਰਮੀ ਬੰਦਾ ਨਾ ਮਾਸ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਵੇ ਨਾ ਮੱਛੀ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਵੇ ਉਹ ਤੇ ਖਾਣ ਦੀ ਗੱਲ ਛੱਡੋ ਜੇ ਲੱਗ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਬਬਰਦਾ ਸੋਚਣ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਨਾ ਪਰਾਏ ਦਾ ਖੂਨ ਪੀਣ ਵਾਲਾ ਪਰਾਏ ਦਾ ਮਾਸ ਖਾਣ ਵਾਲਾ ਕਦੇ ਸ਼ੁੱਧ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਪਸ਼ਟ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਜੇ ਰੱਤ ਲੱਗੇ ਕੱਪੜੇ ਜਾਮਾ ਹੋਏ ਪਲੀਤ ਜੋ ਰੱਤ ਪੀਵੇ ਮਾਨਸਾ ਤਿੰਨ ਕਿਉਂ ਨਿਰਮਲ ਜੀਤ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਖੂਨ ਲੱਗਿਆ ਕੱਪੜਾ ਦਾਗ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੱਪੜੇ ਤੋਂ ਖੂਨ ਦੇ ਦਾਗ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦਾ ਖੂਨ ਪੀਣ ਵਾਲਿਆ ਤੇ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਮਾਸ ਖਾਣ ਵਾਲਿਆ ਤੇਰਾ ਮਨ ਸ਼ੁੱਧ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਸਾਫ਼ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਤੇ ਹੁਣ ਜੱਛਾਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਸੀ ਮਾੜਾ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਦੇਵਤਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨੇ ਹੁਣ ਦੇਵਤੇ ਸਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਚੰਗੇ ਅੱਜ ਵੀ ਬੜੇ ਦੇਵਤੇ ਐਸੇ ਆ ਜੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਧਰਮ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਦੁੱਧ ਚੜ੍ਹਦਾ ਅਤੇ ਭੈਰੋ ਵਰਗੇ ਵੀ ਨੇ ਹੈ ਉਹ ਦੇਵਤਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਨੇ ਪਰ ਉੱਥੇ ਸ਼ਰਾਬ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹੈ ਤੇ ਦੇਵਤੇ ਹੀ ਆ ਕਿੰਨੀਆਂ ਦੇਵੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੰਦਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਬੱਕਰੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਆ ਹੈ ਤੇ ਦੇਵਤਾ ਹੀ ਆ ਨਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ ਇਹਨਾਂ ਜੱਛਾਂ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਧਰੂ ਨੂੰ ਭਜਾਓ ਜਦ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਗੰਦਗੀ ਦੀ ਬਰਸਾਤ ਹੋਏਗੀ
इन्हें एक पैर इत रखना नहीं बिस्टा मूतर रुदर पूटा बहे सड़िया हुई हड्डिया गलिया होया मास पता नहीं की कुछ जो हडवार विच पिया हुंदा ना सड़े हुए पशुआं दी लाशां किते सब गंदगी की बरसात फौज ते करनी शुरू कर दी भी धर्म भ्रष्ट हो जाऊगा सुभाविक गल है धर्मी बंदा एहो जे लोकां तो दूर भजदा भी जिहड़े गंदा मंदा खांदे आ उह कहिंदा यार इहनां दी तां बिरती माड़ी है इहनां कोल बहिणा मेरा भगती च मन नहीं लगना इहनां ते खाणा पशुआं वाला है पशु भी इह कुछ नहीं खांदे जो मनुख खांदा है जदों कहिंदे भगत ध्रुव ते सब कुछ इह वरसणा शुरू हो गया ना उहनां ने अपने रथ की छत कर लई पर फौजां भज्जण लग पईआं छतरियां ताण दित्तियां पर कदों तक कहते गंदगी बड़े जोर की बरस रही है मलमूत्र गंदगी कहते दाड़ दाड़ भगत ध्रुव की फौज से डिग दी उन्हें शस्त्र चलाने बंद करते ते जच उची उची हसते हैं शुकर सिंह ब्यागर है कोरा पल्ले सरस पानाद कठोरा कहते सूरां की चर्बी सब तो गंदी मनी जाती सूरां की गंदगी विस्टा दंद सिंग हड्डिया कहते चला चला सुटते कद हों जद जद कोई भगती करता सी देवते भी आह कम करते दूजे के हवन में जाके किसी के गां दी हड्डिया सुट देनी भ्रिष्ट हो जूगा साढ़े बराबर नहीं पहुँच सकता यदि तपस्या भंग हो जाए ये कुछ चल रहा है तो आ कुछ बंद अज भी चल रहा है जिदे मर्जी को जल जा कहता बाबा वो नाल देदा काम फेल कर यार साडा बना वो कहता इदा करी फिर पांच वीरवार आ जी इन्ने शनिवार आ जी आ चीज उत्ते रखाई आ मैनू दे जी तुरे फिरते लोग कहदे वास भले वास्ते थोड़ी साडा काम ठीक हो जाए तो फलाने का बेड़ा बह जाए आ सोच है बंदे की भला हो जाऊ कि यही काम जच्छा का सी आही काम बिगड़े हुए देवत्या का सी हुण देवते सारे थोड़ा चंगे होंगे है माड़े भी आ हुण बंदे जे आपां कहीए भी मनुख रब रूप है जी सारी थोड़ा रब ने इत्थे ते रब नूं वेच के खाण वाले तुरे फिरदे रब नूं गालां कढ़न वाले तुरे फिरदे आ जिहड़े धर्म नूं मन्नदे नहीं ते धर्मियां नूं बुरा बोलदे आ उह राक्षस ही ने ना बंदे सारे भी चंगे नहीं ते सारे माड़े भी नहीं हुंदे हर कौम च जात च मजहब विच चंगे माड़े हुंदे आ ते राक्षस सारे थोड़ा माड़े सी ते सारे चंगे भी नहीं सी देवते सारे माड़े भी नहीं ते सारे चंगे भी नहीं अपने अपने सुभाव हुंदे आ कहिंदे जदों भगत ध्रुव की फौज उत्ते गंदगी सुटनी शुरू करती कहिंदे हुण इह वापस जाणगे इन्हां तों खड़े आ जाणा नहीं ज्यों ध्रुव की तुजनी है हन्नी त्यों सो असरी माया थन्नी जदों इह चीज का असर होया ज्यों ज्यों भगत ध्रुव की फौज उत्ते गंदगी डिगे कहिंदे त्यों त्यों फौजां दफन होणियां शुरू हो गईआं ज्यौंदे दबण लग गए गंदगी च गंदगी भी बारिशों वांगू हो रही है बारिश मिली लीटर के हिसाब न हो जल थल कर दिंदी है कई बार बड़ा कुछ होंगे मच्छियां दी बरसात आम देशों च हो जाए समुद्रा का पानी होंगे मछलियां डिग पैंदियां धरती ते कितें सवाह की बरसात हो जाती है कितें पत्थर की भी हो जाती है इतने कुदरत रब की कुछ भी हो सकता है आसमान खुला कुछ भी आ सकता है पर जच्छा ने ऐसी शरारत की दुनिया भर का गंदगी मलमूत्र ਧਰੂ ਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਤੇ ਅਸਮਾਨ ਤੋਂ ਸੁੱਟਿਆ ਏ ਧਰੂਵ ਹਰ ਭਗਤ ਮਹਾਬਲ ਧਾਰ ਨਰੈਣ ਸਰ ਤਬੈ ਸੰਭਾਰ ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆਹ ਹਾਲਤ ਬਣ ਗਈ ਧਰੂ ਜੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਰੱਬ ਨੂੰ ਚੇਤੇ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਵੀ ਰੱਬਾ ਤੇਰਿਆਂ ਭਗਤਾਂ ਤੇ ਆ ਬਿਪਤਾ ਬਣ ਗਈ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕੱਟ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਤੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਧਰੂ ਜੀ ਦੇ ਪੱਖੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤੀਰ ਸੀ ਉਸ ਤੀਰ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਨਾਰਾਇਣ ਸਰ ਰੱਬ ਦਾ ਤੀਰ ਉਹ ਕਦੋਂ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਜਦ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਆਫਤ ਆ ਜੇ ਕਦ ਵੀ ਕੁਝ ਸੁੱਝੇ ਨਾ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਉਹ ਤੀਰ ਚਲਾਉਂਦੇ ਆ ਉਸ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਰਾਜੇ ਧਰੂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੱਥੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਤੀਰ ਕੱਢਿਆ ਮਸਤਕ ਨਾਲ ਛੁਹਾਇਆ ਕਮਾਨ 'ਤੇ ਚਾੜਦਿਆ ਏ ਜੋਰ
जिस वेले उन्होंने तंदी ते तीर चाढ़ के खिचिया छड़िया नहीं इन्ने नूं सारी माया पसारी जच्छां दी पलची नाश हो गई। आखो सतनाम बड़े तीर सन बाबा बंदा सिंह बहादुर नूं पंज तीर गुरु कलगीधर जी ने बख्शे सी की वचन आखिया आप जी ने कथा सुनी है सारी कहिंदे बंदिया बस कमान उत्ते तीर चाढ़ लई खालसा फौजां हाजिर हो जाणगी। सिर्फ चढ़ाउण दी ओह लोड़ पैंदी सी चलाउण दी नहीं सी पैंदी। जद जद बाबा बंदा सिंह बहादुर ने तीर चाढ़े भावे सरहंद की धरती चंपड़चिड़ी की धरती समाणे की धरती सढ़ौरे की धरती उन्हां तीरां ने हाहाकार मचा के रख दी। असगैबी मोर्चा गुप्त मोर्चा कहिंदे जदों नारायण सर तीर चढ़ाया ना एकदम जच्छां की माया नूं प्रभु जी ने मिटा के रखता। रब तो वड्डा कौन है जी? परमात्मा दा तीर सी उहदियां बख्शिशां सी एकदम सब कुछ खत्म करके रख दिता। जिन्नी माया सी धरती ते गंदगी पई हुंदी बरसात पलां विच खत्म हो गई। जब वो बाण कटक में डारा शिनक बिखे सगरो संगारा। कहिंदे जदों ये बाण तीर अपने कटक ते चाढ़िया एक सैकंड दे विच ही सारियां फौजां दे सामने ये दूर हो गया। एक माया सी रब दी माया है कोई जच्छा दी माया सी आ भी तो माया ही है दुनिया एक। कोई कहता दुनिया ते मैं बार बार आवा कोई कहता रब्बा एक बार आ गई तो दुखी हो गया मैं ना जमा। कोई कहता जिंदगी लंबी होवे मैं ना मरा कोई कहता मरना साचा लै होर जी के की करने कल मर्जी फरका ना दुनिया अपनी अपनी माया है। कोई किसी चीज जिंदा फिरदा किसी नूं किसी चीज का रस है किसी नूं किसी चीज का रस है। कोई बेचारा निंदिया चुगली करके खुश होया फिरदा ना उहदे कोल एफडी ना बैंक बैलेंस बस इसे ती खुश है भी मैं चार वटमियां उहदियां कर लीआं चार उहदियां कर लीआं बल्ले बल्ले। किसी नूं पदार्थ इकट्ठे करन दा शौक हुंदा मैं कपड़े इकट्ठे करी जावां। कोई कहिंदा मैं प्रॉपर्टी इकट्ठी करी जावां ते किसी नूं शौक हुंदा भई चंगे कम इकट्ठे करा चंगे अवार्ड इकट्ठे करा लोकी मैनूं चंगा कहण ते किसे नूं चाह हुंदा उह इस माया चुड़ जिहा हुंदा कहिंदा मैं रब नूं प्रसन्न कर लां खो सतनाम मैं समा कढ के बंदगी कर लां मैं सिमरन कर लां। अपना अपना नजरिया अपनी अपनी माया। कोई दुखी हो रह सकता सारी जिंदगी लख सुख दे दिओ धर्मराज भी सामने बिठा के कह दिओ वह आखे भी मैं तैनूं माफ करता जां मौजां कर कहिंदा ना मैं इहतों भी दुखी हाँ भी मैं तेरे कोल आया ते तूं मैनूं मौज करन नूं कहा खो सतनाम दुखी हाँ मैं सुखी नहीं हो सकता। बड़े लोग ने जी वह बेचारे इसे गल तो दुखी हो जाते भी साढ़े को इन्ना पैसा क्यों है इन्ने पदार्थ क्यों ने फलाना इदा क्यों है मतलब जो दुखी रहना है तो बथेरे तरीके आ तो जिन्हें सुखी रहना है वह दुखों में भी हसी जाता कहता मौजा करो जीवन बार बार मिलता है ये उम्र बार बार आनी है जी समा बार बार आना है जो लंघ गया वह काल है जो अज वरतद ओह ही जिंदगी है। कहते ध्रुव जी ने ऐसी माया नू एक पल विच अपनी कटक फौज तो दूर कर दिता एकदम ध्रुव की फौज उठी है तो जचते भज गए ना पर कुछ सामने अड़े हुए सी जब उन्होंने माया का परदा ही फाश हो गया जच खुश सन किसी का बुरा करके कहते इन्हों का धर्म तोड़ दे खत्म कर दौ पर ध्रुव जी ने एक छिन दे विच सारी माया नाश कर दिती। कटे अंग व्याकुल वै भागे सर्प बृंद ज्यों खग पत आगे। कहिंदे फिर इन्हां दे अंग कटणे शुरू कर दित्ते शरीर जख्मी हो गए जिन्ने क जच्छ अगे आए ध्रुव जी किसे नूं नहीं बख्शदे कहिंदे साडा धर्म तोड़न ते आ गए ते असीं तुहानूं बख्शीए। रथ अगे तुरिया ते जच्छां नूं वक्त पै गया भी ते मार देणगे सां जिन्हां अगे साडी माया नहीं चलदी क्योंकि माया इन्हां ने अपनी वरताई है देवत्यां वाली वरताई है ते ध्रुव जी ने रब की छत्र छाया तो सारा कुछ ही मुकाता। हुण परमात्मा वड्डा है देवी देवते ते उहदे घर तक पहुँच भी नहीं सकदी उहदियां खेडां ने छोटियां छोटियां उहदी माया जच्छां नूं फिकर पै गया भी इह मार मुका के सां लैणगे। ध्रुव के पित पित निप मन जे दया भई आयो चल सोई। सारी सृष्टि सारी दुनिया वेख रही है ध्रुव जी जंग करदे आ कहिंदे ध्रुव जी दे दादा दी ना बंदगी करदे सी शंभू मुन हजारां लखां सालां दी उम्र होई है ये ओह ने
जिन्हां दे पुत्र सन प्रियावर्त ते उतानपाद भगत ध्रुव दे दादा जी। एकदम नेत्र खोले वेख्या भी धरती ते हिलजुल हो रही है, होया कि वेख्या अपना ही पोता जंग लड़ रहा है। सोचिया भी ये गलत है, समझावा जाके अजे ते जवानी है, क्योंकि जवानी च ना बड़े फैसले बंदा गलत लेता है। पर जी उस वेले पुछो पूछ ते पैर नहीं रखन दिंदा, कहिंदा तू कौन ना ओए चल कर तो बार जो मैं कीता सही कीता तू कौन है। 50 साल का 60 का होके पछताउंदा मैं जवानी चा भी गलती कर ली उदों ना करता, क्योंकि जवानी कहती है मैं ही मैं हाँ मैथों बिना कुछ नहीं। तो 40 तो बाद बंदा संसीयर जा हो जाता है, वह सुन लग जाता लोगों बोलना घट कर दिंदा है, उन्हें पता है। तो जे कोई वो गल करता नौजवान वह कहता ल कद असी भी तेरी उम्र च होंगे आ सियाण दलां उन्हें एको गल कहनी है काका जड़िया छाला तू अज मारदा सी भी मारिया जड़िया गल्ला जो तू करता फिर ना अभी सब कुछ किया हो। जो मनमुख बंदा हो 80 साल का भी जिद करके नौजवान भूल है तू की कर सकता मैं ही माया। पर सियाने की पछाण की है, वह 40 तो बाद इन्ना क सियाणा हो जाता है फालतू बोल दी जिन्ना बोलता तोल के बोलता मैं पता मेरा अज का बोलिया मैनू कल भी देना पै सकता है, मेरा अज का बोलिया मैं एहोजा ना बोला एहोजे कंडे ना खिलारा मैनू कल चुगने पै जान। कहते ध्रुव जी के दादा बड़े सियाने सन भगती वाले सन, उन्होंने वेख्या भी ध्रुव की उम्र की है नौजवान है, इनू तो चंगा लगता भी मैं बदला लैन लगा मेरी माता मारिया मेरे भरा मारिया मैं थोड़ा छड़ना है, क्योंकि जवानी जो आती है बड़का मारती आती है। ये कहती पर हो जो मेरे सामने कोई कुछ नहीं, तो जो जाती है डिगदी टहती जाती है तो बंदा कहता है कुछ नहीं भाई कुछ नहीं आ सब कुछ है भी बहुत माया ही है। दादा जी ने सोचा मैं अपने पोते नूं समझा के आवां भी पुत्र असी भी राजभाग किया तो राजभाग तेरे कोल भी है छड़दे आ चीजा, क्योंकि ध्रुव थोड़ा माड़े आ ना ही माड़ा कर रहे हैं, जो करते सुभाविक करते पर दादा जी चंगे ने बंदगी वाले आ शंभू मन अपने पोते नूं समझाउणे आए ने। कहन लगा ध्रुव को असबानी बिन अपराध न जश कर हानी। पता की कहिंदे, कहिंदे पुत युद्ध क्यों लाया है? कहिंदे जी अपना भरा मारिया इन्हें तुहाडा पोता। अगो दादा जी कहते हस के पोते इन्हों का तो अपराध ही कोई नहीं गुस्सा नहीं आ जिन्हें तू तलवारा मारना इन्होंने मारे। कहते ना हूँ मारन वाला तो कोई एक सी पता नहीं कौन सी बाकी एवं मारे। कहते ना पुत ये पाप है अपराध है तू ऐसा नहीं करता, कसूर किसी का सजा कोई क्यों भुगते हर भगत दया पुत्र तुसी हरी परमात्मा दे भगत हो तुसी दया करन वाले हो तरस करन वाले हो ना मारो इन्हां बेचारियां जच्छां नूं। ते अज दा दादा होवे ते किसे ने पोते ते थप्पड़ मारिया होवे ओह कहिंदा परा हो पहला मैनू गुस्सा ला लैणा, पर महापुरख की समझाउंदे कहिंदे पुत ना मार इन्हां बेचारियां दा की कसूर है, इन्हां दे वड्डियां ने इन्हां नूं भेजिया लड़नांगे, किसे सिपाही दा की दोष हुंदा है कमांडर का कसूर है, जंग किसी लीडर ने लवाई होंगी है तो मरदे मावा के पुत होंगे उन्होंने बेचारे का की कसूर है, ना किसी गाल कड़ी ना किसी मारिया बेवजह चले जाते हैं। दादा जी समझा लगे कहते पुत जंग बंद कर तू तरस कर वाले दया कर वाले मेरी नजर न वेख ये किवें तरस देने एक परात तेरो इन मार पुत तू जच किन्ने मारे अणगिणता खुसा नाम साते नहीं ना एक मारे है एक मार लेगा ऐडा क्यों युद्ध किया अजे भी बंद कर दे बार बैस तुम बिशन त्यायो तहां ज्ञान पूर्ण निर पायो। पुत्रा छोटी उम्रे बचपन विच रब नू मन्या तू ते ज्ञान पाया भी कोई किसे दा दुश्मन नहीं। जदों बचन याद कराया ध्रुव जी ने सोचा
ਇਹ ਜੱਛ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵੈਰੀ ਨਹੀਂ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ। ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਜੰਗ ਲਾਇਆ, ਕਿਉਂ ਯੁੱਧ ਲਾਇਆ? ਤੁਸੀਂ ਲੜਦੇ ਲੜਦੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਸੋਚੋ, ਆਕਾਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਲੜ ਰਹੇ ਹੋ। ਇੱਕ ਥੋਟ ਲੈ ਆਓ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਲੜਦਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਮੇਰਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਵੈ? ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰਾ ਇਹ ਗਵਾਂਢੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਪੈ ਸਕਦਾ ਇਹਦੇ ਤਾਂ ਹੀ, ਮੈਂ ਕੁਝ ਮੰਗ ਸਕਦਾ। ਅੱਜ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਮਾੜਾ ਬੋਲ ਰਿਹਾ? ਕੰਟਰੋਲ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਕਮਾਂਡ ਦੇਣੀ ਹੈ ਮਨ ਨੇ, ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਕਹਿਣਾ ਸੋਰੀ ਜੀ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਮਾਫ਼ੀ ਮੈਂ ਗਲਤ ਬੋਲ ਬੈਠਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬੋਲੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਜ਼ਰੂਰ ਦੁਖੇਗਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਝ ਵਿਗਾੜ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਿਸ ਖਿਲਾਫ਼ ਦੌੜ ਲਓਗੇ? ਆਪਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਮਨ ਦੁਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਗਲਾ ਪਾਸਾ ਵੱਟ ਕੇ ਭਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਦਾਦਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁੱਤ ਨਹੀਂ, ਜੰਗ ਬੰਦ ਕਰ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸਤਿਗੁਰ ਸਮਾਂ ਸਮਾਪਤ ਹੈ, ਯੁੱਧ ਬੰਦ ਹੋਏਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਅੱਗੇ ਕੀ ਕੁਝ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲੀ ਕਥਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਦੀਵਾਨਾਂ 'ਚ ਆਨੰਦ ਮਾਣਾਂਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ।